इलेक्ट्रिकल रूम में हमेशा फायर डोर लगाते हैं। इलेक्ट्रिकल रूम, ये केबल जो ट्रांसफार्मर से आया और यहाँ पे अपना इलेक्ट्रिकल पैनल लगाएंगे, फिर पैनल से उठाकर वायर डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड में ले जाएंगे। डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड वही डीबी, अलग अलग टाइप का इधर से वायर होकर आएगा। ये है रेसवो ठीक, रेसवो से होकर वायर अपना डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड में आएगा डीबी में। ये है डीबी, ये एचवीएसी के लिए डीबी है, एचवीएसी के लिए। ये डीबी अपना जो रो पावर आएगा, रो पावर उसके लिए। ये लाइट डिस्ट्रीब्यूशन के लिए डीबी, जो लाइट लगा हुआ फ्लोर पे कहीं पे भी लाइट, तो उसके लिए ये भी डीबी लाइटिंग का ही है। ये LDB 2, ये LDB 1 ठीक है। तो बता रहे हैं कैसे वायरिंग होता है। अब जैसे लाइट डिस्ट्रीब्यूशन का ये पैनल है, फर्स्ट नंबर मतलब डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड। ये वायरिंग डायग्राम, ठीक है। और अपना जो वायर पैनल से होकर यहाँ पे आएगा मेन MCB में। यहाँ पे 3 कनेक्शन यहाँ दिया हुआ नहीं, ये इसके मुताबिक ये इसमें आने के बाद 3 फेज हैं RYB, और ये ब्लैक एंड न्यूट्रल। अब यहाँ से आगे R के लिए एक अलग से अपना MCB लगा दिए, सिर्फ RR रहेगा पूरे में, R यहाँ पे है ना। यहाँ से उठा के RYB और न्यूट्रल, यहाँ से उठाए हम R के लिए ये वाला MCB, फिर अपना येलो के लिए Y के लिए ये वाला MCB टोटल, और अपना B के लिए यहाँ पे सेम पहला इनकमर मतलब इन हुआ, फिर यहाँ से R Y और B, साथ में न्यूट्रल सब में। और ये जो वायर है ये वाला, ये वायर ये सिर्फ अपना जिसमें भी जाना अर्थिंग के लिए, ठीक है। ये अर्थिंग के लिए, ये न्यूट्रल के लिए और ये अर्थिंग के लिए, ठीक है। ये दो अर्थिंग के लिए, यहाँ से अर्थिंग कनेक्ट रहेगा सब फ्लोर हर जगह पे, ठीक है। सेम ऐसा ही है, इसमें भी मेन यहाँ पे पैनल से यहाँ से R Y और ये B, ये अर्थिंग के लिए, इधर भी ये न्यूट्रल के लिए, ठीक है। यहाँ से होकर अपना फ्लोर पे जाएगा। तो ये पैनल जो है ये LDB लाइटिंग डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड, ठीक है। जो लाइट जलेगा उसके लिए पैनल है, ये MCB सिर्फ लाइट के लिए है। तो ये है RPDB रो पावर डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड, मतलब जो हम बोर्ड लगाते हैं ना नीचे में हर जगह पे सॉकेट जो लगाते हैं, तो ये सिर्फ सॉकेट में सप्लाई के लिए है। और ये वाले HVAC के लिए, ये HVAC में पावर जाने के लिए यहाँ से वही ये ऊपर से ये सेम है ऐसा ही।